what's happening, guys. Looks really bad. Imagine I'm standing on Western Expressway and it's back to worse. What's up my YouTube family? Welcome back to my channel. कुछ ही देर पहले मैंने मूवी देखी गहराइयाँ. ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, मत देखना. तो अगर देखना ही है तो देख लेना, बच्चों के साथ मत देखना. और मूवीज़ नथिंग टू क्या बोलूँ मैं, नथिंग, there's nothing to be watched, but acting wise I would say this I have to give it to Deepika. She's done a good job, not only kissing but apart from that she's done a good job in acting as well. मैं मूवीज़ के रिव्यूज़ बहुत कम देता हूँ, बट क्योंकि मैंने देख लिया था और मत ही देखना तो बेटर है. हाँ बस दैट्स इट. आज का ब्लॉग जो है सुपर बाइक जो मेरे पीछे है उसके बारे में है. तो देखिए कैसा लगा आपको व्लॉग. एन्जॉय माई सुपर बाइक एक्सपीरियंस विद मी. बहुत ही इंटरेस्टिंग व्लॉग्स आने वाले हैं इन द कमिंग डेज, सो डोंट मिस इट. वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. सो या सो गाइस, दिस वाज द पैकिंग ऑफ द कल द बाइक. भी लड़के आ गए हैं. They're going to open up this baby very soon and we will set it up. साइकिल को यहाँ पे लगाएंगे, प्लांट को वहाँ से हटाकर, so that there is complete view to look at. ऊपर से कवर भी हो जाएगा and of course during monsoon I'll put a kapda on top so the bike is protected. It gives you a real feel of exercise and everything, right Bozo? Right. तो ये रहा मेरा न्यू बाइक और वहाँ पे चल रहा है टाइम लैप्स. क्या बात है, क्या पैकिंग है. हाँ, आपका नाम क्या है? My name is Wasim. वसीम From Curled Bike. थैंक यू वसीम. और इनका क्या नाम है? आदित्य. आदित्य. वसीम और आदित्य दोनों आए हैं मेरा साइकिल को सेटअप करने के लिए. वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है ये चीज़. और यहाँ चल रहा है टाइम लैप्स. Since a long time I was wanting this. I finally got it because sometimes you can't go to the gym. तो घर पे ही अपना कार्डियो कर लिया, वर्कआउट कर लिया, and that really helps. तो इसका रिस्पांस बहुत अच्छा आया, राइट? Wonderful है. चलो No वही complaints here. मैं सोचा यार. बस कंपनी टू फास्ट. अगर आपको कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लमेटिक लगता है ना, जस्ट रेज इट ऑन मेल. हाँ. आपको इमीडिएटली रिस्पांस आ जाता है हमारी टीम का. अच्छा. और कुछ भी रहा तो वी डू रिप्लेसमेंट वेरी सून. अच्छा लग रहा है क्या? So guys, the bike is almost ready. Getting there. भी वहाँ पे स्क्रीन लगेगा. वेरी गुड. क्वालिटी वाइज और प्लस पॉइंट ये भी है कि उसको आपको मेंटेन करने के लिए नो मेंटेनेंस, नो ऑयलिंग, नो ग्रीसिंग, नथिंग. अच्छा, नथिंग. ओके. जस्ट यूज इट एवरीडे. इंटरेस्टिंग. और प्रोफाइल के लिए भी आपको 5+1 का प्रोफाइल है. अच्छा. तो फैमिली के और 5 लोग आपके अलावा यूज कर सकते हैं. ओके. रिकॉर्डिंग देख सकते हैं. 4 अलग-अलग टाइप के वीडियोस देखने को मिल जाएंगे. तो आप मुझे साथ देख सकते हैं स्पिनिंग के वीडियोस. हाँ. तो योगा यू कैन टिल्ट द स्क्रीन अप टू 180 डिग्री लाइक दिस. 180 डिग्री. अच्छा. तो आपने अपनी मैट लगा कर साइड में आपका देखते हुए आप कर सकते हैं. आपको
ज़्यादा पैडलिंग करेंगे तो आप रेसिंग माइनस करते जाएंगे तो स्मूथ होता जाएगा पैडलिंग। दिस इज योर प्रोफाइल। तो यहाँ पे आपको जब आप आपके प्रोफाइल पे टच करोगे तो आपका डेटा बताएगा आपने क्या वर्कआउट किया, कितना कवर किया, डिस्टेंस, कैलोरीज वगैरह बन किया। अगर कुछ चेंजेस करना आप एडिट में आगे कर। सो देखो गाइस, अभी हम लगाने वाले हैं इसको। Good boy, good boy. Just enjoy the shower. Also loves taking shower, है ना? देखना कैसे शांत हो गया। अब ये क्या डाल रहे हो? Black. This is black shampoo. अच्छा, black shampoo. Okay. So what was Which the will first one? actually enhance the color. First one was a rinsing shampoo, Okay. which actually removed the dirt and everything. Right, right. And the second one is the color shampoo, which will actually enhance the color. So in case if he has lost the black color, like the coat is turning a bit brownish, हाँ. this will actually help in getting it back to black. And it doesn't damage the hair, nothing. No. This all is herbal. Oh, okay. And That's this is good. all imported products. This is Plus Puppy. Okay. See, This one's a boy or a girl? sit, It's a boy. It's a good boy too, but a little naughty. sit. No, a little naughty. Okay. Sit. क्या हो गया? Uzo? No. Good boy. Good. वो मुंह में नहीं लगा होता अभी, तो तेरा भी गुड बॉय का अभी वो तुझे भी बोला। So what? Good boy, Bozo. No. Bas, no. No. Quite. It's okay. It's okay. Okay.